आप हैं यूपी 9 न्यूज के साथ। मैं हूं आदिल अंसारी। आपने कभी किसी पक्षी और इंसान के बीच एक अनूठा प्यार या दोस्ती का रिश्ता देखा है? ये कारनामा यूपी के अमेठी से सामने आया है, जहां सारस के साथ आरिफ नाम का युवक इन दिनों सुर्खियों में छाया हुआ है। आरिफ ने सारस की जान बचाई, तब से सारस पक्षी आरिफ के साथ ही उसके घर पर रहने लगा। सारस आरिफ के साथ ही खाना खाता है, उसी के साथ हर जगह आता जाता है। जब आरिफ बाइक से कहीं जाता है तो सारस उड़ते हुए उसके साथ जाता है और फिर उसी के साथ घर भी वापस आता है। आरिफ इन दिनों सोशल मीडिया पर सुर्खियों में है। सारस और आरिफ की दोस्ती की लोग खूब सराहना कर रहे हैं। इसी बीच यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव भी अमेठी पहुंचे और आरिफ और सारस की दोस्ती को देखा। आइए आपको पूरी रिपोर्ट दिखाते हैं। बीजेपी वालों क्या भरोसा बहुत मक्कार है, क्वेश्चन मैंने लगा दिया, जांच लगा दिया हमारी कंपनी। हाँ, इसको कहा फोटो मत दिखाना मंत्री की, इसको कहा मंत्री की फोटो मत दिखाओ केक खिलाते। केक खिला रहे थे मंत्री जी। मैंने कहा देखिए आप एक कलेक्टर हैं, भैया तुम बिल्कुल चुप रहे, बोलने लगते हो। पढ़ाते हो तुम इसको? सुबह लेकर जाते हैं। अभी थोड़ा सबसे मीडिया लोग आ रहे हैं, 300 इंटरव्यू हमारे हो चुके हैं जी। रोज 20 इंटरव्यू रखते हैं जी। और उसके बाद जो है टाइम नहीं मिला 10-12 दिन से, तो एक दिन उड़ाए थे। पीटीआई की टीम आई थी तो वो बोले हम हाँ विजुअल अपने लाइव ले जाएंगे बना के, तो वही उड़ाए थे। उसके बाद अभी कभी नहीं उड़ाए।